एनिमल एनिमल एनिमल, ये वाला नहीं, ये वाला। ये एक ऐसा नाम है जो कि अभी सबके मुंह पे चल रहा है। शाम को जानवर देखने जाएंगे, इसलिए फटाफट में शेड पे आ गया, क्योंकि हमारी परम पूज्य माता जी को यहाँ से कुछ सामान लेना था। साला आजकल मैं इतने डिप्रेशन में हूँ कि मेरा वजन भी कम होने लगा। दोपहर हो रही है लेकिन कोहरा कम नहीं हो रहा। शहर की चिल्ला चोट से दूर ऐसा शांति भरा माहौल देखने पर बहुत सुकून मिलता है। लेकिन मेरी नानी भगवा झंडा लेके क्या कर रही है? ये जो हमारे उदासी भरे चेहरे दिख रहे हैं ना, ये एनिमल की टिकट ना मिलने से है। हाँ, हम टिकट लेना आए हैं लेकिन हाउसफुल है। वाह, क्या डिजाइन है, जो कि मोटे भाई के घर पे होनी है, क्योंकि इसके घर के कपड़े चेंज हो रहे हैं। आई मीन इसके घर पे पेंट हो रहा है, और इसीलिए हम पेंट की दुकान पे आ गए।